ये देखिए दोस्तों, अब मैं आपको दिखा रहा हूँ मौत का पहाड़। असली मौत का पहाड़ ये है, चमोली में आता है। और इसको आप अगर देख पा रहे हैं तो हम पूरी गाड़ी इसके नीचे चलती है। और यहाँ बहुत डरने वाली बात है, बहुत ज़्यादा। और यहाँ बिल्कुल जगह नहीं है। और ऊपर से अगर एक भी पत्थर आ गया तो फिर तो खैर, आप देख रहे हैं सड़क के ऊपर बिल्कुल पत्थर है। और वहाँ से बस भी आ रही है, बड़ी बड़ी गाड़ियाँ भी आ रही है। ऊपर पत्थर देखिए, बस पत्थरों के नीचे चल रही है।